वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं सब लोग। वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। तो गाइस अभी मैं आया हूँ अपने पैरेट्स के केज में। तो आपको दिखाते हैं, हमारे पास एक और पैरेट आए हैं, बिग पैरेट आए हैं, रा कश्मीरी रा पैरेट्स आए हैं। अभी दिखाते हैं, ब्रीडर पेयर है बहुत। अभी आपको दिखाते हैं, ये देखें गाइस, ये फुल ब्रीडर पेयर है माशाल्लाह से। और ये इनका केज है, ये देखें माशाल्लाह से, यहाँ पर बहुत खुश हैं। और ये बॉक्सेस के अंदर भी जा रहे हैं। अब ये ब्रीडिंग का सीज़न आ गया ना, अब ये ब्रीड करेंगे। ये फीमेल है और ये मेल है। तो गाइस ये देखें, हमारे बाकी पैरेट्स भी इधर हैं और ये भी जल्द अज जल्द इसमें आएंगे और ज़्यादा पैरेट्स। और ये हमारे लवबर्ड्स भी आएंगे और इससे भी अच्छे पेयर आएंगे। और ये देखें, यहाँ पर रहा है। अब देखें कितनी अच्छी सेटिंग हो गई है, ये देखें ऐसे। तो गाइस मैं अभी बाहर जाता हूँ और फिर पहले मैं इस डोर को लॉक कर दूँ, फिर जाता हूँ बाहर। चलो तो गाइस मैं अभी पिजन्स के केज में जाता हूँ, पिजन्स को भी देखता हूँ कि कैसे हैं। पहले केज बंद कर देते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से गाइस, ये सारे लाइन में बैठे हुए हैं और इनके आप पेयर भी लग गए हैं सारों के। वो डैनिश है, वो किंग कस्टर्ड है और ये फ्रिल बैक है, इनका भी पेयर लग गया। और ये सिंपल किंग है और ये हमारे ब्राउन कबूतर। और यहाँ पर हमने डव भी छोड़ दी थी। और अब ये जो इनके टब हैं, ये और आएंगे इधर। और साथ में गाइस एक बैड न्यूज़ है, हमारा रात को ना एक पिजन्स का बेबी मर गया था और अभी आपको दिखाते हैं, एक ही पिजन का बेबी रह गया है। मुझे बहुत दुख हुआ। चलो पहले इसको बंद करते हैं। अभी मैं जा रहा हूँ दूसरे पिजन्स के केज में। ये देखें गाइस, ये वन बेबी बच गया इसके अंदर। आप दुआ करें कि ये सही से बड़ा हो जाए। गाइस देखते हैं, माशाल्लाह। तो गाइस अभी आप इसको देख लें, ये माशाल्लाह से बड़ा हो रहा है। तो आपने दुआ करनी है ये जल्द ही जल्द बड़ा हो जाए। तो गाइस वो भी बड़ा हो गया था, फिर पता नहीं क्या हुआ, इसको कोई चोट भी नहीं आई। हालांकि उसने दाना भी फीड भी करवाई हुई थी, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, पता नहीं क्यों मर गया। शायद गर्मी की वजह से, हालांकि हमने कूलर लगाया हुआ था, फिर भी मर गया। चलो कोई नहीं, होता रहता है लॉस। अभी मैं जा रहा हूँ अपने असील हैंस के केज में। ये देखें गाइस, ये इनका केज है और ये देखें आराम से बैठे हुए हैं। तो अंदर अभी नहीं जाएंगे, अभी इनको बैठे रहने देते। ओए होए उठ गए। अभी ये नए नए आए हैं ना, अभी इनको 2 से 3 दिन ही हुए हैं। तो जल्द से ये सही हो जाएंगे, सेटल हो जाएंगे। इनको जो हमारे वो सेटअप की आदत भी हो जाएगी, फिर हम इनको चाहे खुला भी छोड़ दें तो कोई मसला नहीं होएगा। तो गाइज़ आज की वीडियो इतनी ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट लाजमी कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। ओके, अल्लाह हाफिज़।